नमस्कार, बड़ी खबर पर बड़ी और सार्थक बहस के साथ हम लेकर हाजिर है पांच की पंचायत। मैं हूं आपके साथ रीमा पराशर। कांग्रेस में अब राजस्थान से लेकर दिल्ली तक कुर्सी का जो खेल चल रहा है उसमें लग रहा है कि आलाकमान की भूमिका अहम होने वाली है। पहले चुनौती दी गई अशोक गहलोत के खेमे की तरफ से सीधे सीधे आलाकमान के फैसले को, लेकिन अब एक एक करके जो सुर नरम पड़ रहे हैं उसके बावजूद एक सवाल जो खड़ा हो रहा है वो ये है कि क्या अब जो नेता सबसे ज्यादा वफादार समझे जाते थे कांग्रेस पार्टी में गांधी परिवार के, और जो अब तक दम भरते थे पार्टी के सिपाही होने का और ये कहने का कि जो भी सोनिया गांधी और राहुल गांधी फैसला करेंगे उनके साथ हम खड़े हुए नजर आएंगे, क्या अब चुनौती सीधे सीधे गांधी परिवार को ही मिलनी शुरू हो गई है, और वो भी उस दौर में जब एक तरफ भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, दूसरी तरफ 2024 की लड़ाई के लिए कांग्रेस पार्टी खुद को खड़ा करने की कोशिश कर रही थी। उस दौरान अब ये जो बड़ा संकट गहरा गया है कांग्रेस पार्टी में, गांधी परिवार के सामने, आलाकमान के सामने, नेतृत्व के सामने, इस पर जरा आज करेंगे चर्चा। लेकिन सबसे पहले जरा सीधे चलते हैं दिल्ली के विज्ञान भवन, जहां पर कि उपराष्ट्रपति का संबोधन चल रहा है। That generates confidence. Happily, the government has taken a number of initiatives, innovative initiatives, that have created a wholesome environment for the tourist. I am referring to Swachh Bharat. Is not a campaign. It is rehabilitating our age-old ethos. It has caught up. This has also promoted tourism. If we look around and go to some parts of our country, we will know we are heaven on earth on this account. And the day is not far where in the country we will have a look at the cheetah. This is a recent development. This will also generate. We go to Ranthambore for tiger, and for lion we go to gir. It was a revelation to me that West Bengal, North Bengal has number of sanctuaries and national parks. We have to convert domestic tourism to a level that every person who benefits out of it comes to know about our cultural heritage. Our deep roots. And something amazing you'll find. Different region, different language, different religion, different cuisine, but there is that innate connect. And that is the sublimity of our culture. Ranging from the snow-capped peaks of Himalayas, sandy beaches of Odisha, deserts of Rajasthan, deltaic region of Sundarbans, tea gardens of Assam, Darjeeling, backwaters of Kerala, and these are facets only to name a few. Every state of our country is quite rich for such destinations. I would urge that by innovation, we need to impart now a different kind of dimension to tourism. Medical tourism is one, spiritual tourism is another, and there can be a number of health related aspects in which our country is miles ahead of other nations. All that we need to do is we need to avail these facilities first ourselves and then inspire and motivate those whom we know inside, in the country and outside. Last few years have witnessed massive infrastructural changes for the positive to promote tourism. If you look at our religious places, look at our infrastructure, there is a sea change for the better. Ministry's imaginative initiative, Dekho Apna Desh, is a resounding success. And now,
that COVID is behind us, we get an opportunity to showcase the diverse culture, heritage, destinations, tourism, and other aspects that reflect on richness of our artisans and other persons. Tourism is an industry which requires highly skilled human resource. Skill development is fundamental to tourism because the functioning has to be seamless. When a person comes as a tourist, the last thing that person wants is hiccups, some kind of a problem. And I got a taste of it here. While releasing the book, normally you have a problem. And the rapper offers you a great challenge. We have to work physically very hard to get the book out of the wrapper. Here, thanks to Arvindji and his team, it was seamless, soothing, and a pleasant experience. We need to change our mindset, and there can be no better occasion to change it in the year in which we are. और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है सीधे अहमदाबाद से, जहां पर कि चुनाव आयोग की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। सीधे आपको वहीं लिए चलेंगे क्योंकि गुजरात चुनाव की जो अधिसूचना है वो भी कुछ ही दिनों में जारी करने वाला है चुनाव आयोग। चुनाव आयोग की टीम जो है वो गुजरात दौरे पर है और वहीं पर अहमदाबाद से चुनाव आयोग की तरफ से ये प्रेस वार्ता की जा रही है। आपको सीधे वहीं लिए चलते हैं। ऑल द फ्रेंड्स फ्रॉम द मीडिया, I welcome you all to this press conference. और चुनाव आयोग की तरफ से और आपके माध्यम से सर्वप्रथम सभी गुजरातवासियों को अभिनंदन। और आगामी चुनाव यानी लोकतंत्र के त्यौहार में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के लिए आयोग की तरफ से आह्वान। अगर इसको मैं सीख के गुजराती में कहूँ तो मतदान करवानो अवसर आव्यो छे गुजरातना आंगणे, मतदान करवानी अमूल्य तक चूकसो नहीं। इन दीज टू डेज द कमीशन हैज मेट विद द पॉलिटिकल पार्टीज। वी फर्स्ट स्टार्ट विद द पॉलिटिकल पार्टीज वेर एवर वी गो। देयर आफ्टर ऑल द डिप्टी कमिश्नर्स, कलेक्टर्स, सुपरिंटेंडेंट्स ऑफ पुलिस, आईजीज, देन ऑल द एनफोर्समेंट एजेंसीज in the state of Gujarat, which I will detail slowly, one after another, and then the Chief Secretary and the DGP, to look after the, to understand and to review the preparedness for the forthcoming elections in Gujarat. Friends, the state has 33 districts, or state's population is roughly 6 crores on the basis of 2011 census. एंड गुजरात राज्य में विधानसभा का कार्यालय 12 फरवरी 2023 को समाप्त हो रहा है और राज्य में 182 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में, जिसमें से 17 एससी और 23 एसटी एससीज हैं, के लिए चुनाव होना ड्यू है। भारत निर्वाचन आयोग स्वतंत्र, निष्पक्ष और प्रलोभन मुक्त, मीन्स एब्सोल्युटली इंड्यूसमेंट फ्री तरीके से विधानसभा का आगामी चुनाव कराने के लिए प्रतिबद्ध है। दिस टाइम वी आर फोकसिंग ऑन, विशेष रूप से हमारा प्रयास है कि जो वरिष्ठ नागरिक हैं 80+, दिव्यांगजन, महिलाएं और जो भी नए वोटर्स ऐड हुए हैं, उन सब पर हम ध्यान दें और अधिकतम भागीदारी उनकी सुनिश्चित हो। Participation of every voter of the state in this mission is necessary, and our motto is that no voter is left behind. In the state, as on 12th August 2022, the total number of electors was 4.83. ये सभी स्लाइड्स के माध्यम से भी आप लोगों के सामने है और इसको हम continuously अपडेट भी कर देंगे मीडिया पर और अपनी वेबसाइट पर, ताकि आप लोग वहां से ले सकें। इसमें मेल वोटर्स 2.5 करोड़ हैं
और फीमेल वोटर्स 2.37 करोड़ हैं। दिव्यांगजन और जो पीडब्ल्यूडी वोटर्स हैं, पर्सन्स विद डिसेबिलिटी, उनकी संख्या पूरे राज्य में 4,13,886 है। और इसी प्रकार से जो 80 वर्ष से अधिक आयु के मतदाता हैं, उनकी संख्या 10,36,459 है। और इसमें बहुत ही एक सुखद अनुभूति होती है, ये बात कहते हुए, इट्स अ मैटर ऑफ ग्रेट प्लेजर, उसमें शतायु यानी जो 100 वर्ष से ऊपर के वोटर्स हैं वो भी 11,842 हैं। दिस इज अ वेरी प्लीजेंट एक्सपीरियंस एंड फीलिंग टू से दैट इन ए स्टेट, एंड इट ऑल्सो शोज हाउ द स्टेट नर्चर्स देयर सीनियर सिटीजन्स, और वो माहौल, वो संस्कृति और वो एक उनकी आबो हवा देखभाल एनवायरमेंट, जिसकी वजह से आज राज्य में 11,842 शतायु वोटर्स हैं। और सबके घर में हमने आदेश दिया है कि हमारे कलेक्टर साहब लोग किसी ना किसी को भेज के उनको एक आभार प्रकट करेंगे और उनको सम्मानित करेंगे, वो हमेशा वोट देते रहे हैं हमारे साथ। इसी प्रकार से एक और प्रयास कर रहे हैं हम लोग, जो समाज का एक और उपेक्षित उस तरीके से वर्ग है जिसको जो ड्यू है वो नहीं मिल पाता, थर्ड जेंडर, उसके 1291 वोटर्स हमने इस बार टारगेट करके बनाए हैं। तो ये भी एक ऐसा वर्ग है जिस पर हम फोकस कर रहे हैं। इलेक्शन इलेक्टर जेंडर रेशियो इन द स्टेट इज 934, विच मीन्स देर आर 934 वीमेन फॉर एवरी 1000 मैन। फ्रेंड्स, स्पेशल समरी रिविजन इज करेंटली ऑन। आई वुड लाइक टू हाईलाइट दैट इन व्यू ऑफ द रिसेंट इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, कमीशन ने कानून में बदलाव कराया जिससे अब एक साल में 4 डेट्स पर आपको वोटर बनने का अधिकार मिलता है। ये जो यंग वोटर्स हैं उनके लिए अति महत्वपूर्ण है। जैसे मैं उदाहरण के स्वरूप बताऊं तो इस साल में जो भी कट ऑफ डेट 1 जनवरी 2022 होती अगर पुराना कानून होता, तो जो भी व्यक्ति 2 जनवरी 2022 को 18 साल के हुए वो इस साल वोट नहीं दे पाते और उन्हें 2023 का इंतजार करना पड़ता। अब कॉन्टिन्यूसली एवरी क्वार्टर, फर्स्ट ऑफ एवरी क्वार्टर, हूसोएवर इज अटेनिंग द एज ऑफ 18 कैन बिकम ए वोटर। कानून में इस बदलाव जो हुआ उसके बाद चुनाव आयोग ने आगे पहल करके ये भी कहा है कि जो 2023 में 17 से 18 साल के होने वाले हैं और अभी नहीं हैं, वो भी हमारे यहाँ चुनाव आयोग में और हमारे ऑफिस में डीओ साहब के यहाँ, कलेक्टर साहब के यहाँ, एआरओ साहब के यहाँ अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। हम उनके एप्लीकेशन को एडवांस में लेके अपने पास रखेंगे। एज एंड वेन इन विच एवर क्वार्टर दे बिकम 18 इन 2023 वी विल डिस्पैच इट। सो इट्स एन एक्स्ट्रा फैसिलिटी वी आर गिविंग टू इवन अवर द यंगर वोटर्स हु आर बिटवीन ए ब्रैकेट ऑफ 17 to 18। इतनी मेहनत करके बदलाव के साथ जब हमने ये कानून बदला है और हम ये सुविधा दे रहे हैं, तो मैं आपके माध्यम से अपने यंग वोटर्स को ये कहना भी चाहता हूँ कि जो वोटर्स बने हैं वो जरूर आके वोट भी दें। ऐसी कुछ एविडेंस सामने आती है कि यंग वोटर्स थोड़ा अभी अपेथी है और वोट देने में थोड़ा पीछे रह जाता है। तो मेरा आपके माध्यम से अनुरोध है सभी यंग वोटर्स से कि वो इस बार इसको तोड़ें और वोट देने जरूर आए। फ्रेंड्स, इलेक्टोरल रोल्स का अंतिम प्रकाशन 10 अक्टूबर 2022 को कर दिया जाएगा। उस दिन फाइनल फिगर्स जो इस चुनाव में वोटर्स की होंगी वो सबको ज्ञात होंगी। फिर भी इसका मतलब ये नहीं है कि जो छूट गए वो अभी भी वोटर्स नहीं बन सकते। इसके बाद भी जब भी कभी हम इलेक्शन अनाउंस करेंगे और जो भी नामांकन की तिथि होगी उस तिथि तक अभी भी नाम जुड़वाया जा सकता है। तो किसी का अगर नाम छूट गए हैं तो वो 10 अक्टूबर के बाद जब प्रकाशन हो जाए उसके बाद भी अपना नाम जुड़वा सकते हैं और क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शंस के तहत उसको फॉर्म 6 भर के अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं आपको पूरे राज्य में पोलिंग स्टेशन की एक समीक्षा दूं तो 51,782 पोलिंग स्टेशन पर मतदान किया जाएगा पूरे राज्य में। 51,782, यू विल सी द फर्स्ट इन द कॉर्नर अपर फर्स्ट पॉइंट इन द फर्स्ट रो एंड द लेफ्ट कॉर्नर।
51,782. इसमें एवरेज, वैसे हमने 1500 तक वोटिंग अलाउ की है एक बूथ पर, लेकिन एवरेज जो है वो स्टेट का टोटल नंबर देखते हुए करीब करीब 934 आता है. राज्य में हम हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक के अनुसार एक मॉडल पोलिंग स्टेशन बनाएंगे. सभी कलेक्टर साहब लोगों को डायरेक्शंस दी गई हैं. इसका मतलब यह होगा कि वो मॉडल स्टेशन टैक्स सेवी भी हो सकता है, वो मॉडल स्टेशन एनवायरमेंटल सेवी भी हो सकता है, जहां जिसका जो परिवेश है उसके अनुसार होगा. और वो आने वाले समय में धीरे धीरे बेंचमार्क बनेगा, ताकि अपग्रेडेशन ऑफ पोलिंग स्टेशन एंड वोटर्स एक्सपीरियंस कीप इंप्रूविंग इलेक्शन आफ्टर इलेक्शन. फ्रेंड्स, मैंने जैसे पहले कहा कि पूरी तरीके से पारदर्शिता और फेयरनेस चुनाव के दौरान रहनी चाहिए, जो कि डेमोक्रेसी का एक आधार है. इसी क्रम में आयोग ने यह भी निर्देश दिए हैं कि 50% से ज्यादा, कम से कम 50% बूथ पर वेबकास्टिंग की जाएगी, यानी वहां कैमरा लगेंगे, जिससे जितनी देर वोटिंग का टाइम है, जब से वहां पार्टी पहुंच जाएंगी सुबह में, तब से जब तक वोटिंग खत्म नहीं होगी, तब तक कॉन्टिन्यूअस वहां से लाइव फीड कंट्रोल रूम में मिलती रहेगी. अगर कोई भी ऐसी घटना घटने की संभावना होती है तो वो तुरंत पता लगेगी और तुरंत उस पर हमारी जो QR जो टीम्स हैं वो वहां पहुंचेंगी. और कोई भी अगर किसी समय में चेक करने की जरूरत पड़ती है कि हाँ क्या हुआ था, तो ये रिकॉर्डिंग हमेशा के लिए, इस समय के लिए हमारे पास उपलब्ध रहेगी. सो दिस इज वेरी स्ट्रांग एक्शन वी आर टेकिंग इन टर्म्स ऑफ एंश्योरिंग द ट्रांसपेरेंसी इन द बूथ्स एंड फर्दर बिल्डिंग द कॉन्फिडेंस दैट एवरीथिंग इज recorded for those 50% and above polling stations. And these polling stations would be those polling stations which are identified by the administration as the sensitive or the critical booths. इसके अतिरिक्त वोटर का एक्सपीरियंस हर पोलिंग स्टेशन पर अच्छा हो, इसके लिए कुछ सुविधाएं जिनको हमने assured minimum facilities का नाम दिया है हर बूथ पर उपलब्ध होंगी. इसका मतलब क्या है? पहली बात, सभी बूथ ग्राउंड फ्लोर पे होंगे, फर्स्ट फ्लोर पे नहीं होंगे, ताकि किसी को दिक्कत ना. सब में पीने का पानी, लाइट, शौचालय, अगर व्यवस्था की जरूरत है तो शेड, और दिव्यांग जन के लिए एक रैंप भी उपलब्ध होगा. और रैंप की जो ग्रेडियंट है वो भी 1:10 से बेटर होगी, ताकि उन्हें चढ़ने में कोई दिक्कत ना हो. एक और पहल की जा रही है कि कम से कम हर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में 7 बूथ ऐसे होंगे जो सिर्फ महिलाओं के द्वारा ही संचालित होंगे. कोशिश ये की जाएगी कि वो पोलिंग पार्टीज तो महिला रहें ही, पुलिसकर्मी भी उसमें महिला रहें बाहर. सो दिस अगेन इज ए मैसेज विच वी वॉन्ट टू डू पैन इंडिया फॉर एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, दैट एवरी बूथ कैन बी मैनेज, इज मैनेज्ड बाई टोटली द वुमेन स्टाफ. एंड सिमिलरली, इन ऑर्डर टू गिव ए रिकग्निशन टू दी PWDs एंड देयर एबिलिटीज विच इज हायर देन अस इन मैनी वेज, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम एक पोलिंग स्टेशन ऐसा भी होगा जो सिर्फ दिव्यांगजन के द्वारा ही संचालित होगा. और जब आप वहां पहुंचेंगे उस बूथ पे, तो दिव्यांगजन ही आपकी स्वागत करेंगे वोट डालने के लिए. दिस अगेन is a message which commission wants to give about the sensitivity and about the respect towards the PWDs. Friends, jaise maine pehle kaha ki senior citizens ki 80 plus ke voters ki sankhya 10,36,459 hai, main hum is baat ke liye bahut sajag hain commission, aur ye kehna chahte hain ki aaj समाज बोले तो और हम सब बोले तो जहां भी हैं वो सीनियर सिटीजन्स की वजह से ही हैं. किसी ना किसी समय पे उनका राज्य के लिए, देश के लिए इतना योगदान रहा है, दैट वी आर सीइंग व्हाट वी आर टुडे. देयरफॉर वी वांट टू थ्रू यू कम्युनिकेट आवर रिस्पेक्ट एंड सम्मान टू ईच वन. एंड ऑल्सो आई वॉन्ट टू हाईलाइट व्हाट आर द फैसिलिटीज वी आर गोइंग टू गिव दिस टाइम. एक सुविधा हम उनको ये दे रहे हैं कि अगर वो ना आना चाहें, किसी वजह से बीमार हैं, तो वो अपने घर से ही वोट दे सकते हैं. उसमें एक फॉर्म 12D भरने की जरूरत होगी. अगर नामांकन के तुरंत बाद हम उसको खोल देंगे
पांच दिन के बाद अगर वो अप्लाई करते हैं तो हमारा बीएलओ साहब उसके घर जाएंगे, उन हमारे वरिष्ठ नागरिक के घर जाएंगे, उनसे फॉर्म भरवाएंगे और उसके बाद वोट डालने वाले के लिए वोट डालने की व्यवस्था भी उनके घर पर जाकर है। और इस पूरे प्रोसेस को हम वीडियोग्राफ करेंगे, सभी पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव्स या कैंडिडेट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स को साथ जाना अलाउ करेंगे ताकि कोई ये ना कह सके कि आपने घर में जैसे वोट की सीक्रेसी भंग कर दी। सो एवरीबडी कैन वॉच इट, इट विल बी वीडियोग्राफ, एजेंट्स एंड कैंडिडेट्स कैन गो विद देम। सो लेट अस टेक दिस एज ए रिस्पेक्ट from the side of all of us towards our seniors and our old parents, grandparents and whose respect and whose blessings we all need. इसको अगर मैं अपनी फिर से कोशिश करता हूं कि गुजराती में कहूं आपके माध्यम से उनको कम्युनिकेट करने की, चूंटणी में सदाए मतदार धर्म निभावता वृद्ध मतदारों नो अभिनंदन। सिमिलरली दी पीडब्ल्यूडी वोटर्स दिव्यांगजन 4,13,886 हैं और हम लोग ये मानते हैं कि दिव्यांगजन को समाज में बराबरी का हिस्सा मिलना चाहिए, नॉट दी सहानुभूति। दे डोंट डिजर्व एनीबडीज, दे डिजर्व ओनली दी इक्वल अपॉर्चुनिटीज। इनके लिए भी हमने रैंप के अतिरिक्त जो और व्यवस्था की है वो ये है कि इनको भी घर में से मतदान देने का अधिकार है अगर उनकी दिव्यांगता 40% से अधिक है। दे आर ऑल्सो एंटाइटल्ड टू वोट फ्रॉम दी कंफर्ट ऑफ देयर हाउस एंड वी विल एनकरेज देम टू कम टू दी बूथ, एंड इफ दे कम टू दी बूथ, दे डिसाइड टू कम टू दी बूथ विच वी वुड एनकरेज, तो वहां उनको एक वॉलंटियर की सुविधा मिलेगी, एक उनको रैंप मिलेगी, अगर चाहते हैं तो व्हीलचेयर मिलेगी। ये सारी सुविधाएं हमारी तरफ से हम मिलेंगी वहां उनको। इसके लिए पीडब्ल्यूडी ऐप भी बनाया है, अगर वो चाहें तो उस ऐप के माध्यम से ये सब सुविधाएं हमसे पहले से बुक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसे निष्पक्ष चुनाव की बात की तो मैं नेक्स्ट मुद्दे पर मूव करते हुए ये कहना चाहता हूं कि अगर नागरिकों का सहयोग हमें मिले तो हम जितनी भी, चाहे वो लिकर हो, चाहे वो कैश हो, चाहे वो ड्रग्स हो, चाहे वो इलेक्शन के दौरान कोई और किसी किस्म की इल्स हो, उनको दूर करने की वचनबद्धता को निभा सकते हैं, बट आपका हमें सहयोग चाहिए। तो गुजरात में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के लिए जो टीम इस वक्त गुजरात पहुंची हुई थी चुनाव आयोग की, उनकी तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी तैयारियों को लेकर और कितने इस वक्त वोटर लिस्ट में कितने लोग हैं, महिला मतदाताओं की संख्या कितनी, तमाम बातें उन्होंने बताई और ये भी कहा कि पूरी तैयारी की जा चुकी है चुनाव आयोग की तरफ से। तो ये आप सीधी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे थे अहमदाबाद से। और चलिए अब शुरुआत करते हैं अपने कार्यक्रम की और आपका परिचय मैं सीधे सबसे पहले अपने विशेष मेहमानों से करा देती हूँ जो इस वक्त हमारे इस शो में कांग्रेस के इस घमासान पर कि क्या अब गहलोत का रेस जो खेल है वो खत्म हो गया है, गेम ओवर है क्या, ये एक सवाल है जो आज हम पूछना चाहते हैं और खड़ा करना चाहते हैं। और इसी के लिए हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त बेहद ही खास मेहमान रामकृपाल सिंह जी मौजूद हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता धनंजय गिरी जी इस वक्त मौजूद हैं सीधे। हमारे साथ विजय कौशिक जी हैं जो कि समर्थक है कांग्रेस पार्टी के, और हमारे साथ ऋषि शंकर मिश्रा जी हैं जो कि राजनीतिक विश्लेषक हैं, लेकिन साथ में उनसे जरा कांग्रेस पर भी बात करते हैं। और ये भी हम अपने दर्शकों को बता दें कि कल से या कहें कि परसों से जब से कांग्रेस में घमासान चल रही है और कांग्रेस में कुर्सी की खींचतान चल रही है राजस्थान से लेकर दिल्ली तक, कांग्रेस पार्टी ने अपने अधिकृत प्रवक्ताओं को चैनल्स पे जाने के लिए मना कर दिया, यानी बैन कर दिया है। कांग्रेस पार्टी का मानना है कि अभी फिलहाल जब तक ये क्राइसिस खत्म नहीं होता है तब तक कोई भी आधिकारिक प्रवक्ता किसी भी चैनल की डिबेट में नहीं जाएगा, और इसीलिए दो दिन से लगातार बिना कांग्रेस के अधिकृत प्रवक्ता के या किसी भी बड़े नेता के, जो अब तक डिबेट्स में आकर बीजेपी के खिलाफ जब भी कोई मोर्चा संभालना होता था तो वो बोलते थे, लेकिन अब जब कांग्रेस के घर में आग लगी हुई है और सवाल पूछे जा रहे हैं कि आखिर ये तमाशा क्या चल रहा है, तो कांग्रेस ने अपने प्रवक्ताओं को जाने से मना कर दिया है। बहरहाल चलिए मैं जरा सबसे पहले अब विजय कौशिक जी आप ही के पास आना चाहूंगी, क्योंकि आज जो घटनाक्रम है और इस वक्त जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जयपुर में चल रही है उन विधायकों की
जिन्होंने उस दिन एक अलग ही पार्टी अपनी बना ली थी कांग्रेस से हटकर, उनकी पार्टी थी अशोक गहलोत समर्थन पार्टी, और उन्होंने जाने से मना कर दिया था। अभी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है, उन्होंने कहा सीधे सीधे कि हम राहुल गांधी की इज्जत करते हैं, नेतृत्व की इज्जत करते हैं, सोनिया गांधी की इज्जत करते हैं, तो सुर उनके नरम पड़ गए हैं। तो ये नरम जो सुर पड़े हैं, इसके पीछे क्या वजह है विजय जी? पहले तो मैं आपको ये स्पष्ट कर दूं कि कांग्रेस पार्टी ने कोई पहली बार प्रवक्ताओं को नहीं रोका है। समय समय पर इस तरह के निर्देश जारी किए जाते हैं, और जब हमारे पंत भाई ने भी इस तरह का बयान दिया था अशोक गहलोत जी और शशि थरूर जी को लेकर, तब भी उनको ऊपर से जयराम रमेश जी द्वारा निर्देशित किया गया था कि कोई भी प्रवक्ता इस संदर्भ में नहीं बोलेगा। तो ये पार्टी लाइन है, क्योंकि मौके पर क्या घटना घट रही है, पार्टी का कोई प्रवक्ता भगवान तो है नहीं कि जो वहां से लाइव देख रहा और उसके अनुरूप जो है कोई बात कहे, तो पार्टी के निर्देश अनुसार बोला जाता है। बहरहाल विजय जी क्या कहा आपने अभी है? पार्टी के प्रवक्ता भगवान नहीं है जो उनको सब दिख रहा है? आप कैसी बात कर रहे हैं? सारे लोग देख रहे हैं चैनल्स के माध्यम से कि क्या चल रहा है, सारे लोग बाहर आकर मीडिया से बात कर रहे हैं, आपके एमएलए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अजय माकन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो भगवान की क्या जरूरत है इसमें? आंखों की जरूरत है? ना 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 ना, जो कैमरे के आगे दिख रहा है और जो कैमरे के पीछे चल रहा है, कैमरे के पीछे क्या चल रहा है, क्या घटनाएं चल रही है, हमारे नेताओं का क्या संवाद चल रहा है अपनी पार्टी के विधायकों के साथ, ये तो किसी को नहीं दिख रहा है ना। ये तो पार्टी जब प्रवक्ताओं को निर्देशित करेगी उस हिसाब से वो बात सबके सामने रखी जाएगी, मीडिया के सामने रखी जाएगी, तो इसमें गलत क्या है? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप विजय जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये किसी को नहीं दिख रहा कि अंदर खाने पर्दे के पीछे चल क्या रहा है, यही तो आपकी जो कांग्रेस नेतृत्व है वो भी नहीं देख पाया, उनको पता ही नहीं लगा कि अशोक गहलोत ने क्या खेल कर दिया, उन लोगों को लगा कि सचिन पायलट को बना लेंगे। ये सही कह रहे हैं आप, किसी को दिख ही नहीं रहा है कि चल क्या रहा है कांग्रेस। तो इसलिए तो जो बोले वो ढंग से बोले, पार्टी निर्देश के अनुसार बोले, तो इसमें बुराई क्या है? दूसरी बात मैं आपसे कह रहा हूं, ये जो घटनाक्रम देख रहे हैं ये पार्टी में लोकतंत्र की निशानी है, और मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि सारे विधायक पार्टी हाईकमान के आदेश पर एकजुट हैं, कहीं कोई मतभेद नहीं है। पार्टी जिस तरह से ऊपर से आदेश करेगी वो सारे विधायक मानेंगे, चाहे सीएम अशोक गहलोत जी रहे, ठीक है, या सीपी जोशी जी बने या सचिन पायलट जी बने। मैं आती हूँ विजय जी, मैं विजय जी आती हूँ, विजय जी आ रही हूँ आपके पास। एक बड़ी खबर इस वक्त गुजरात से आ रही है, जहां पर कि गृह मंत्री अमित शाह मौजूद हैं और एक कार्यक्रम में वो हिस्सा ले रहे हैं। थोड़ा सा हम जरा वहां के तस्वीरें आपको सीधी लाइव दिखा दें, उसके बाद मैं आप सभी मेहमानों के पास वापस लौटती हूँ। छात्र आज टेक्निकल स्टडी कर आगे बढ़ रहे हैं। अभी मैं भूमि पूजन किया, एक युवा साथी आया, मुझे मेरा पोर्ट्रेट बना कर दिया। मैंने कहा भाई कौन हो तुम? उसने कहा मेरा नाम नम्र है। मैंने बोला क्या करते हो? कि साहब आप मुझे भूल गए। मैंने बोला भाई साथ में रिकलेक्ट नहीं होता, तुम बताओ कि अभी अभी फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी में आपने मुझे डिग्री दी है, यहां ग्रेजुएट कर डबल ग्रेजुएट में फॉरेंसिक में हुआ हूं, और आज आईसीआईसीआई बैंक में मेरा बहुत अच्छा जॉब लग चुका है और वहां मैं काम कर रहा हूं। मित्रों जब इस प्रकार के युवाओं को मिलते हैं, तब भारत को महान होने के लिए मन में किसी भी प्रकार की कोई शंका नहीं बन सकती। मित्रों आज जो युवा साथी मेरे सामने हैं, उनको मैं कहने आया हूं कि मोदी जी जो नई शिक्षा नीति लाए हैं, इसका आप जरूर स्टडी करिए, इसको डाउनलोड करिए और उसको आत्मसात करने का प्रयास करिए। नई शिक्षा नीति के 2 साल समाप्त होने पर एक भाषण था, उसमें मैंने कहा कि ये नई शिक्षा नीति एक पुस्तक नहीं है, 100-125 पेज की एक पुस्तिका नहीं है, ये पुस्तकालय है, जितना स्टडी करोगे इतना ज्यादा उससे प्राप्त करोगे। मोदी जी ने नई शिक्षा नीति के अंदर हमारी पुरानी पूरी ज्ञान परंपरा और आज की आधुनिक से आधुनिक टेक्नोलॉजी के शिक्षा को जोड़कर एक मजबूत प्लेटफॉर्म देश भर के विद्यार्थियों के लिए बनाया है। मित्रों हमारे यहां शिक्षा व्यवस्था बहुआयामी थी, मल्टी सेक्टरल थी, दुर्भाग्य से अंग्रेजों ने जो शिक्षा व्यवस्था बनाई
उस पर 75 साल हम चले, मगर अब मोदी जी ने इस शिक्षा व्यवस्था को मल्टी सेक्टरल बनाया है। पहले शिक्षा का उद्देश्य केवल नौकरी पाना था, आप नई शिक्षा नीति पढ़ोगे तो शिक्षा का उद्देश्य विद्यार्थी के अंदर, बच्चे के अंदर प्राइमरी एजुकेशन से लेकर जहां तक वो अनुसंधान तक, रिसर्च तक जाए, उसकी क्षमताओं को बढ़ोतरी देने का भी शिक्षा का उद्देश्य, इसको व्यापक बनाया है। मित्रों, ये शिक्षा नीति एक डॉक्यूमेंट नहीं है, परंतु भारत के शिक्षार्थियों का और भारत के नागरिकों का आकांक्षा का आईना ये शिक्षा नीति है। इसको आप ध्यान से जरूर पढ़ना, तब जाकर आपको मालूम पड़ेगा कि मोदी जी किस फलक पर आप सबके लिए काम कर रहे हैं। उसमें भारतीय भाषाओं को, कला को, संस्कृति को प्राथमिकता दी गई और विद्यार्थियों की सर्जन शक्ति को, क्षमता को विकसित करने के लिए भी बहुत प्रायोरिटी दी गई है। मित्रों, आप सब टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के साइंस विद्यार्थी हैं, मैं आपको एक बात करना चाहता हूं, मोदी जी ने टेक्नोलॉजी के माध्यम से देश के लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करने का बीड़ा उठाया है। जब मोदी जी टेक्नोलॉजी के माध्यम से लोगों की लाइफ इंप्रूव करने का, लाइफस्टाइल को सुधारने का प्रयास करते हैं, तो हर प्रयास में आपके लिए मौके में देखता हूं। मित्रों, आप मुझे बताइए, कभी भी हमारी पीढ़ी में तो हमें नहीं सुना था कि गांव की विधवा महिला को उसका पेंशन दिल्ली से एक क्लिक से इसके बैंक अकाउंट में सीधा ट्रांसफर हो जाएगा, बीच में कोई बिचौलिया नहीं आएगा। जिसको स्कॉलरशिप मिलनी है वो बच्चे को स्कॉलरशिप लेने के लिए कोई बीच में नहीं आएगा, सीधा दिल्ली से स्कॉलरशिप इसके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। मित्रों, ये व्यवस्था जो बनाई वो टेक्नोलॉजी के आधार पर लोगों के जीवन स्तर को उठाने की व्यवस्था बनाई है। हम भारतीय लोगों को, 130 करोड़ लोगों को एक बायोमेट्रिक लिंक और यूनिक आइडेंटिटी नंबर देने का आधार का कार्यक्रम जो बना है, 130 करोड़ की आबादी के लोगों के पास आज हर व्यक्ति का एक कार्ड और एक आइडेंटिटी नंबर है। पूरी दुनिया आश्चर्यचकित होकर देख रही है कि भारत किस जगह जा रहा है। तो गृहमंत्री अमित शाह जो कि इस वक्त अपने गुजरात के दौरे पर हैं और वहीं से उनका ये संबोधन आप सीधे सुन रहे थे, और अब सीधे चलते हैं अपने मेहमानों का रुख एक बार फिर से करते हैं। और मैं बात कर रही थी इस वक्त विजय कौशिक जी से, लेकिन अब मैं जरा धनंजय जी आपके पास आना चाहती हूँ। कुछ भी जो कांग्रेस में घमासान चल रहा है, जो भी बात हो रही है, एक तरीके से साफ हो रहा है कि अब आखिर कांग्रेस में किसकी चलेगी, तो बीजेपी यही तो कहना चाह रही थी कि गांधी परिवार से इतर भी क्या कांग्रेस की चलती है या नहीं चलती किसी की, वही चीज तो सामने आ रही है, तो बीजेपी इतनी खुश क्यों है आजकल? देखिए, बात बीजेपी के खुश होने की नहीं है, कांग्रेस के अंदर जो कलह मचा हुआ है, कांग्रेस में जो कुर्सी के लिए मारामारी चल रही है, जिस ढंग से परेशानियां चल रही हैं, जिस तरह से वोल्केनो पे बैठा हुआ है कांग्रेस पार्टी बैठी हुई है, कांग्रेस की बात अगर आप राजस्थान की कर रही हैं या किसी भी स्थान की बात करें, कांग्रेस के राज करने की जो नीति है वही कांग्रेस को डुबाने का कारण बनती जा रही है। आज कांग्रेस के, मैं आप कहीं भी देख लीजिए, एक रेस मची हुई है, कांग्रेस छोड़कर भागने की रेस, कौन से लोग चाहते हैं कि डूबते जहाज से जितनी जल्दी हम बाहर चले जाएं। सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी कोई राजनीतिक दल या संगठन जब वैचारिक बल से नहीं चलेगा, वो पारिवारिक बल से चलेगा, तो उसका हश्र ही होना है। आज कांग्रेस का भी जो हश्र हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि आप कांग्रेस के कार्यकर्ता ये जान रहे हैं, हाई कमान, अभी आप कई बार शब्दों का इस्तेमाल कर चुके हैं, हाई कमान, हाई कमान कल्चर आज के युवा को, आज की जनरेशन को, आज की पीढ़ी को नहीं पच रहा है। उसे कांग्रेस परिवार में अगर एक परिवार की पालकी ढोने के लिए आप हैं तो ये दिक्कत हो रहा है। हालांकि कांग्रेस ने प्रयास किया था, कांग्रेस का प्रयास ये था कि भाई राहुल गांधी को कश्मीर से कन्याकुमारी, कन्याकुमारी से कश्मीर तक घुमा करके दोबारा रीलॉन्चिंग कर दी जाए उनकी। भारत जोड़ो यात्रा क्या है? भारत तो जुड़ा हुआ है,
भारत से जुड़ो यात्रा उनका नाम रखना चाहिए कि भारत से राहुल गांधी जुड़ सके, इसका प्रयास कांग्रेस कर रही है। दूसरी तरफ कांग्रेस पायलट जो मौन है वो उनके अंदर में सुलगती हुई जो ज्वालामुखी जो धधक रही है उसको शांत करके उनको अध्यक्ष वहां मुख्यमंत्री बनाकर और गहलोत जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाकर के कांग्रेस अपने अंदर इस वोल्केनो को दबाने का प्रयास कर रही थी। नहीं नहीं, लेकिन धनंजय जी ये तो कांग्रेस का अंदरूनी मामला है ना, वो अपना सॉर्ट आउट कर लेंगे कि क्या करना है, अशोक गहलोत बनेंगे, पायलट जी बनेंगे, कौन बनेगा ये तो अपने आप देख लेंगे ना। रीमा जी कहते हैं ना कि नजर का तीर जिगर में रहे तो अच्छा, घर की बात घर में रहे तो अच्छा। ये कांग्रेस का बिल्कुल अंदरूनी मामला है, लेकिन कांग्रेस इसको अंदरूनी तौर पर सुलझा लेती तो हमारी आपकी बात तो ही नहीं हो रही थी। कांग्रेस में जो मचा हुआ कलह है वो सड़क पर आ चुका है, उसकी गूंज पूरे प्रदेश में पूरे देश में सुनाई दे रही है। और इस कलह के होने का सबसे बड़ा कारण जो है वो आइंस्टीन ने कहा था कि इनकम्पिटेंस इज द रियल क्राइसिस। कांग्रेस आज उसी क्राइसिस के दौर से गुजर रही है, इनकम्पिटेंस है। और दूसरी बड़ी बात, कांग्रेस ने एक बहुत बड़ा काम ये भी किया कि शुरू से जो लोग कांग्रेस से अलग हुए, यानी कि जो कांग्रेस के अमर बेल रहे, कांग्रेस से अलग हुई पार्टियां कांग्रेस को अमर बेल की तरह चूसती रही। आप चाहे तृणमूल कांग्रेस का उदाहरण उठा कर देख लीजिए, एनसी या राष्ट्रवादी कांग्रेस का उठा कर देख लीजिए। कांग्रेस में एक कल्चर रहा कि कांग्रेस से जो लोग बाहर गए वो तो उसकी तरह कांग्रेस को ही, कांग्रेस की अमरलता की तरह कांग्रेस को चूस के बड़े होते रहे, और कांग्रेस ने इस कल्चर को बढ़ावा दिया है। इस कारण से आज स्थिति यह है कि कहीं भी कोई कांग्रेस को तोड़ने के लिए तैयार खड़ा है। कांग्रेस को अपने किए हुए कुकर्मों का फल भोगना ही पड़ेगा। आज वही स्थिति हो रही है। कहां टूट रही है कांग्रेस? नहीं टूट रही, कहां? अब दो दिन में दिख जाता है। मैं रामकृपाल जी से जरा जानना चाहती हूँ, रामकृपाल जी जो बीजेपी बात कर रही है टूटती हुई तो नहीं दिख रही है? क्योंकि जिस तरह से विधायकों के तेवर नरम पड़ रहे हैं, दो दिन में उनको समझ में आ चुका है। पहले कहां वो 85 से ऊपर का आंकड़ा था, कल 30 तक आया, और अभी भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी नरम तेवर दिखाई दे रहे हैं। तो क्या अब ये माने कि अशोक गहलोत का गेम ओवर हुआ है, या फिर कि हम ये माने कि फिर गांधी परिवार ने दिखा दिया है कि हम ही सब कुछ हैं और हमारे आगे फैसला होगा जो होगा? देखिए रीमा जी, एक बात बहुत साफ है, ये सब जानते हैं कि कांग्रेस में जितने भी बड़े नेता हैं छोटे नेता हैं उनमें एक चीज होती है कि अगर गांधी परिवार का कोई है तो हमें स्वीकार है, लेकिन अगर गांधी परिवार नहीं तो मैं क्यों नहीं। ये आज की बात नहीं है, ये आप समझ लीजिए कि पिछले 40 सालों से कांग्रेस में यही हो रहा है कि अगर गांधी परिवार है तो कोई बात नहीं है, अगर गांधी परिवार से इतर कोई आया तो मैं क्यों नहीं। आप याद कीजिए एनडी तिवारी अर्जुन सिंह जब अलग हुए थे तो इसलिए नहीं अलग हुए थे कि वो कोई आया था, कोई जैसे ही कांग्रेस में कोई गांधी परिवार कह जाए तो। बात तो सच्चाई ये है कि देखिए कहने को कुछ भी हो जाए, अल्टीमेटली कांग्रेस का नाम आज की तारीख में जो भी है वो गांधी परिवार के नाते ही है, और ये सच्चाई सब जानते हैं। रही बात जो राजस्थान में, अब ये हाई कमान पर है, मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि आप बिना वोटिंग हुए, अध्यक्ष पद का चुनाव हुए बिना पूरा एक मैसेज चला गया कि गहलोत पे हाई कमान का हाथ है, यानी गहलोत होंगे। अब उस गहलोत जी ने जो कि सचिन पायलट में उनसे 36 का आंकड़ा है, और बीच बीच में भी वो ये बात करते रहे हैं, जब भी उनको मौका मिला वो सचिन पायलट को एक तरह से लताड़ी वो सुनाते रहे हैं। कैसे लोगों ने यह मान लिया कि गहलोत जी मुख्यमंत्री पद छोड़ देंगे और सचिन पायलट को लोग मान लेंगे? या तो आला कमान इस गलत फहमी में था, या गहलोत जी, जिस गहलोत जी को वो कांग्रेस अध्यक्ष बनाने जा रहे थे, वो उस गहलोत जी ने रही सही कांग्रेस में जो थोड़ी बहुत थी वो भी उजागर कर दी। अब देखिए मैं कह रहा हूं कि आफ्टर ऑल ये कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस पार्टी गांधी जी के, गांधी परिवार के नाम पे चलती है इस देश में, जो कार्यकर्ता वो भी मानता है, और अल्टीमेटली इस लड़ाई में मैं ये कहता हूं कि गहलोत किनारे हो जाएंगे। लेकिन सवाल इस बात का है कि वो हाई कमान, वो राहुल जी सोनिया जी या जो भी हो प्रियंका जी, जो ये मानते थे गहलोत सबसे हमारा खास है, और जो कुछ वहां पे हुआ, आप ये सोचिए कि हाई कमान के कहने पर कितना रात के 2 बजे तक बैठे रहे पर्यवेक्षक और विधायक मिलने नहीं आए, ऐसा तो मैंने कभी भी किसी पार्टी में नहीं सुना है। आप चाहे किसी को मानिए ना मानिए, लेकिन खुले बगावत, शांति धारीवाल ने तो पीसी करके कह दिया कि किसी भी कीमत पर सचिन पायलट नहीं होंगे, और बाकायदा वहां के विधायक कह रहे हैं कि सचिन पायलट को जो बनाने का हाई कमान है
उसको हम नहीं मानेंगे। अब उसके बाद देखिए नरम हो जाएं, कुछ भी हो जाएं, लेकिन मेरा ये कहना है कि कांग्रेस पार्टी के हाईकमान को सोचना चाहिए कि कांग्रेस में, मैं एक बात कहता था फिर क्षमा के साथ कह रहा हूँ, कांग्रेस कभी बहुत विशेष पार्टी थी, फिर शेष हुई, अब अवशेष, और जिस तरह से हो सकता है कि कांग्रेस फिर से आ जाए, एक राष्ट्रीय पार्टी है, लेकिन जो उसकी राहें हैं, राहुल गांधी निकले हैं और राहुल गांधी ने मान लिया परिवार ने, या जो भी है कि सचिन पायलट होंगे जी। आज की तारीख में लगातार अब सुर थोड़े से नरम पड़ रहे हैं हाँ। लेकिन गहलोत जी ने जो किया है, मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ी गलती है गहलोत जी की तरफ से, मैं इसमें हाई कमान को कम गलत मानता हूं कसूरवार, लेकिन जिस पे भरोसा किया था कम से कम उसको ये सीन वहां राजस्थान में नहीं क्रिएट करना चाहिए था जो वहां पे हुआ है। ठीक है ऋषि जी, अशोक गहलोत के बारे में कोई अभी ये नई बात तो पता लगी नहीं है कि कुर्सी से उनको कितना मोह है। इससे पहले भी जब 2020 में ये पूरा सीन दिखाई दिया था तब खुलकर पूरा मोर्चाबंदी शुरू हुई थी, राजस्थान की जो लड़ाई है वो सड़कों पर दिखाई दी थी, और अब जो हुआ है उससे तो ऐसा लग ही रहा है ना कि अशोक गहलोत ने जो गांधी परिवार के सबसे नजदीकी होने का, या उनको जो बताया जाता था कि वो सबसे नजदीकी है, दिखाया जाता था, वो तमगा तो कम से कम अब हटेगा उनके ऊपर से। देखिए रीमा जी, जो दो तीन दिनों में जो डेवलपमेंट हुआ है राजस्थान में, उससे ये रिफ्लेक्ट होता है कि दजनपत पहले जैसे पावरफुल नहीं रही है। मैं आपको 98 लेके चलता हूँ। 98 में जब परशुराम मदेना के लीडरशिप में चुनाव लड़ा गया था राजस्थान में, और परशुराम मदेना के लीडरशिप में चुनाव लड़ने के बाद विधायकों की राय परशुराम मदेना के पक्ष में था, और जैसे ही ऑब्जर्वर को सोनिया गांधी जी ने कहा कि अशोक गहलोत को मुख्यमंत्री वहां बनाना है, 98 में अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने। उस समय परशुराम मदेना से लेके राजेश पायलट से लेके पंडित नवल किशोर शर्मा दावेदार थे, किसी ने, किसी विधायक ने उस समय विरोध नहीं किया। नंबर टू, भजन लाल के समय आपको याद होगा भजन लाल सीएम के दावेदार थे और सोनिया गांधी ने हुड्डा के नाम पे मोहर लगाया और हुड्डा मुख्यमंत्री हुए। सवाल ये उठता है कि 10 जनपद पहले जैसे मजबूत नहीं रही, और अशोक गहलोत जैसे वफादार नेता, यदि सोनिया गांधी ने एक लाइन पार्टी पार्टी में एक पार्टी लाइन उन्होंने लिया और पार्टी लाइन को अशोक गहलोत ने क्रॉस किया, तो कहीं ना कहीं ये पता चलता है कि 10 जनपद का जो अशोक गहलोत पे कॉन्फिडेंस था वो अब नहीं रहा। देखिए कहानी कहां से शुरू होता, मैं आपको, यदि आप मुझे समय देंगे तो मैं बताऊंगा। राहुल गांधी चाह रहे थे, जब पायलट केरला गए तो राहुल गांधी चाह रहे थे कि विधायकों की जो आम राय हो, विधायक सीएलपी में जो जिस नेता के पक्ष में बहुमत हो वही मुख्यमंत्री हो। पायलट दिल्ली आते हैं और प्रियंका गांधी से मुलाकात होती है, प्रियंका गांधी कहीं न कहीं सकारात्मक रुख पायलट के पक्ष में उन्होंने उस मीटिंग में रखा, और पायलट जब जयपुर जाते हैं तो कहीं न कहीं वो विधायकों को ये कहते हैं कि आला कमान के तरफ से हमें आशीर्वाद मिल गया है, हम अगले मुख्यमंत्री होने जा रहे हैं, और इसी क्रम में वो करीब करीब 102-103 विधायकों से मिलते हैं। यहीं से कंफ्यूजन पैदा होता है। अशोक गहलोत को यह लग गया कि यदि आला कमान ने यह मन बना लिया है कि पायलट अगले मुख्यमंत्री होंगे तो अशोक गहलोत की ये कोई बचकाना वाली बात हुई कि अशोक गहलोत को नहीं मालूम था इस चीज का मुख्यमंत्री है। ऋषि जी मैं रोकूंगी आपको, अशोक गहलोत ये कह ही नहीं रहे ना, अभी तक उनकी तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं आया कि मुझे नहीं पता था। वो तो ये कह रहे हैं कि जो स्थिति है वो उनके वश में नहीं है, वो तो अपने हाथ खड़े कर रहे हैं कि ये जो पूरा मामला है ये मेरे हाथ से बाहर है, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता। विजय जी, अशोक गहलोत, चलिए ठीक है मैं आती हूँ। विजय जी, अशोक गहलोत का तो जो हो रहा है वो हो रहा है, लेकिन कांग्रेस पार्टी का क्या हो रहा है वो बताइए, क्योंकि अब अध्यक्ष पद को लेकर पवन बंसल ने किसके नाम के लिए फॉर्म लिया है वो सस्पेंस बरकरार है कि वो खुद भरेंगे या किसी और के लिए उन्होंने लिया है। दिग्विजय सिंह आज का उनका भी एक बयान आता है कि उनके मित्र ये चाह रहे हैं कि वो अध्यक्ष बने, खुद उन्होंने अभी तक मन नहीं बनाया है। दूसरी तरफ शशि थरूर है, तो ये चल क्या रहा है कांग्रेस में? बहुत ज्यादा घालमेल है, अभी तो अध्यक्ष पद को लेके था, अब राजस्थान। नहीं, कोई घालमेल नहीं है। अशोक गहलोत जी को पार्टी हाईकमान ने कहा था कि आप भी चुनाव लड़िए, सीनियर लीडर हैं, तो उन्होंने मुख्यमंत्री पद को छोड़ने की बात कहकर और पार्टी अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ने की तैयारी की थी। इसके अलावा दिग्विजय सिंह जी ने भी अपनी इच्छा जाहिर की थी कि वो लड़ना चाहते हैं। इसके अलावा शशि थरूर जी सोनिया गांधी जी से मिले, उन्होंने भी इच्छा जताई। तो सोनिया गांधी जी ने सभी से कहा
कि जो भी लड़ना चाहता है उनके लिए दरवाजे खुले हैं, फॉर्म लें, भरें और चुनाव लड़ें। इसके लिए जो हमारी जो चुनावी प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। प्रत्येक प्रदेश के कार्यालय में जो है जो सूची है डेलीगेट्स वगैरह की वो सब भेज दी गई हैं, उन्हें कोई भी देख सकता है। पूरी पारदर्शी प्रक्रिया जो है हमारे यहाँ अपनाई गई है। जी, जी, एक दिन के लिए जरूर ये प्रक्रिया बाधित हुई थी कि जब हमारे जो मिस्त्री जी हैं जो कि चेयरमैन हैं इलेक्शन कमीशन हमारे इसके संगठन के प्रभारी हैं, तो उनकी बीमारी के कारण उनकी तबीयत खराब होने के कारण। ठीक है, ठीक है विजय जी नहीं वो तो बात सबको, वो तो पब्लिक डोमेन में है, लेकिन आप जिस आसानी से बता रहे हैं, इतने ऑप्टिमिस्टिक हो के आप जो पार्टी की तरफ से बात कर रहे हैं कि पार्टी के समर्थन में, ये बताइए अब अशोक गहलोत पर्चा भरेंगे या नहीं भरेंगे, ऐसी कोई सूचनाएं मिली? क्योंकि आप जो कह रहे हैं पर्दे के पीछे क्या चल रहा है, मुझे तो ये जानकारी है कि अशोक गहलोत जी चुनाव लड़ेंगे, निश्चित तौर पर लड़ेंगे। और बाकी तो उसके अलावा जो दूसरे कैंडिडेट आने हैं वो क्या आधार पर तय होगा कि भाई अध्यक्ष कौन बनेगा, अभी तो ये प्रक्रिया चल रही है, अभी तो नामांकन की भी प्रक्रिया शुरू होनी है, उसके बाद ही तय हो पाएगा। लेकिन हमें उम्मीद है कि अशोक गहलोत जी पर्चा भर रहे हैं। अच्छा, निश्चित पर्चा भरेंगे वो, लेकिन उनके फेवर में तो अब वो हाथ तो उनके फेवर में नहीं रहेगा ना जो उनको बनवाना चाहता था। देखिए, मैं एक सबसे बड़ी बात आपसे कहना चाहता हूँ, जो लोग ये कह रहे हैं कि गांधी परिवार की शक्ति है, अरे भाई अभी कांग्रेस की अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी हैं और जो निर्णय लेंगी उसके साथ पार्टी के सभी पदाधिकारी खड़े हैं, सभी कार्यकर्ता खड़े हैं। चुनाव के बाद की बात है कि उसके बाद में अगर आरोप लगाएं तब तो समझ में आता है, लेकिन पहले से आरोप लगाना इस तरह वो गलत है, निश्चित तौर पर गलत है। अच्छा ठीक है, धनंजय जी मामला तो इतना आसान है, कांग्रेस पार्टी तो मतलब दिक्कत क्या है, किसी को भी क्या दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये सवाल जरूर खड़ा हो रहा है कि राजस्थान में बीजेपी अपने आप को अब कहां देख रही है? क्या जो आरोप कांग्रेस की तरफ से लग रहे हैं और जिस तरह से पार्टी को अलग करने के अगर गुट बनते हैं तो क्या बीजेपी को कुछ उम्मीदें लग रही है वहां पर? देखिए, हमारी उम्मीद का सारा केंद्र जन सरोकार है, हम लोकतंत्र में आस्था रखते हैं और गहरी आस्था रखते हैं, हम अपने विचारों के बल पे यहाँ तक आए हैं। लोकतंत्र में हमने एक लंबी यात्रा तय की है और वो वैचारिक तौर पे की है, और जनता के साथ, जन सरोकार से जुड़े मुद्दों के साथ हम खड़े हैं और जनता हमारे साथ खड़ी है। और हम जन देश, सिर्फ बात राजस्थान की नहीं करें, पूरे देश की बात करें तो आज हमारे पास जो नेतृत्व है वो वैश्विक स्तर पर स्वीकृत है, इसलिए हम जानते हैं कि जनता देश की हो या प्रदेश की, जनता हमारे साथ है। और कांग्रेस के भीतर जो घमासान मचा हुआ है, जो कलह मचा हुआ है, आप भी बता रही थी कांग्रेस का अंदरूनी मामला है, लेकिन हमें दुख है, एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए भी अच्छे विपक्ष का होना भी जरूरी है, और हम लंबे समय तक विपक्ष में रहे इसलिए हम विपक्ष का भी सम्मान करते हैं, हम चाहते हैं कि एक रचनात्मक विपक्ष की भूमिका में कम से कम कांग्रेस रहे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि घर को आग लग गई घर के चिराग से, कांग्रेस अपने चिराग से खुद ही जल रही है। कांग्रेस जो जिस तरह से बार बार प्रयास कर रही है अपने चिराग को एस्टेब्लिश करने का, और ये कांग्रेस इस बार जो प्रधानमंत्री, आदरणीय प्रधानमंत्री जी जो पांचजन्य फूका था लाल किले के प्राचीर से, उसमें वंशवाद भी एक मुद्दा था, तो कांग्रेस इस टैग को हटाने के लिए अशोक गहलोत को लेकर आना चाहती थी, लेकिन सवाल तो धनंजय जी, सवाल धनंजय जी ये है, वो चिराग है कौन जिससे जल रही है पार्टी? वो चिराग ही तो नहीं खोज पा रही है पार्टी, वो है कौन? ये आप भी जान रही है, हम भी जान रहे हैं, सबको जान रहा है, हम नहीं जान रहे। अपने बार बार कांग्रेस बार बार कोशिश कर रही है, भाई कांग्रेस के भी कांग्रेस जहां भी से भी जल रही है वो अपने भीतर के लोगों से, चाहे आप राजस्थान की परेशानियां उठा लें तो ना पायलट बाहर के हैं ना गहलोत बाहर के हैं, या जिनके नेतृत्व में कई चुनाव कांग्रेस हार चुकी है वो भी कोई बाहर के नहीं है। कांग्रेस के जो कलह है अभी जो छोड़कर गए हैं वो भी कांग्रेस के ही है, जिन्होंने एक लंबा 5 पेज का लेटर लिखा था कांग्रेस के आंतरिक मामलों में। तो जो कांग्रेस में जो भी परेशानियां खड़ी हो रही हैं, आप सीरीज ऑफ पीपल उठा कर देख लीजिए, वो कांग्रेस के भीतर के ही है। ठीक है, ठीक है विजय जी और ऋषि जी, अब मैं आपके पास आती हूं और अंत में मैं रामकृपाल जी के पास चलूंगी, लेकिन विजय जी ये तस्वीरें आपने देखी होंगी कि कल जब इतना क्राइसिस मैनेजमेंट चल रहा था दिल्ली से लेकर जयपुर तक, और ये दिखाने की कोशिश थी कि नई पार्टी में सब कुछ ठीक हो जाएगा, अजय माकनिया प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, वो अपनी दास्तान सुना रहे थे कि किस तरह से ह्यूमिलिएट होकर वो दिल्ली लौटे हैं, उस वक्त वहां पर विधायक और उसमें सीपी जोशी भी मौजूद थे, वो पोलो मैच देख रहे थे, तो ये मतलब किस तरह से एमएलएज ने किस तरह से ले लिया आपकी पार्टी को और आपकी पार्टी के एमएलएज ने, ये बीजेपी जो बात कह रही है ऐसे ही नहीं कह रही ना, जो चीज दिख रही है कितना हल्के में आला कमान को लिया जा रहा है नेतृत्व को इस वक्त, और मजा लिया जा रहा है कि हाँ ठीक है हम तो ऐसा ही करेंगे। देखिए, हमारी पार्टी हाईकमान अपनी पार्टी के विधायकों को अपना मित्र समझती है, अपने परिवार का व्यक्ति समझती है,
इसलिए अगर पोलो मैच नहीं खेल रहे हो तो खेल नहीं रहे थे, देख रहे थे वो पोलो मैच, आप समझे नहीं ना भाई। मैं ये कह रहा हूँ आप देखने की बात कह रहे हैं, मैं पार्टी की तरफ से ये कह रहा हूँ कि वो पोलो खेल भी रहे हो तब भी पार्टी को कोई ऐतराज नहीं है। अगर उनकी कोई नाराजगियां हैं उन्हें मना लिया जाएगा निश्चित तौर पर, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि भाजपा क्या कर रही है। भाजपा देश के प्रति अपनी जिम्मेवारियों को छोड़कर कांग्रेस के पीछे लगी हुई है। कांग्रेस क्या कर रही है, हमारे नेता क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या पहन रहे हैं, तो ये जो हॉर्स ट्रेडिंग का जो सपना राजस्थान में भी देखने की कोशिश कर रहे हैं, इनके मंसूबे फेल हो जाएंगे पार्टी हाईकमान के आदेश पर। जो भी तो विजय जी अशोक गहलोत क्या बीजेपी का प्लांट है आपकी पार्टी में? नहीं बिल्कुल नहीं है। फिर बिल्कुल नहीं, तो बीजेपी ने क्या किया इस गेम में? नहीं बीजेपी हमारे कुछ विधायकों से संपर्क करने की कोशिश कर रही है, जैसा कि आप खुद कह रहे हैं कि भी कुछ विधायक पार्टी हाईकमान के निर्णय के खिलाफ है, तो उन विधायकों को तोड़ने की, जोड़ तोड़ करने की कोशिश कर रही है। हमारे पास सूचनाएं हैं लेकिन इनके मंसूबे सफल नहीं होंगे। धनंजय जी मैं एक मिनट धनंजय जी, ऐसा कुछ हो रहा है क्या राजस्थान में? रीमा जी कहने को कुछ भी कहते रहे, कांग्रेस का उस बदहवासी के दौर पूछिए क्या महाराष्ट्र में इन्होंने ऐसा किया था नहीं किया था, उस बदहवासी के दौर में कांग्रेस की बात को क्या कहा जाए, जब इनके सरबराह जो इनके पश्चिम बंगाल में आप लोगों ने यही सब किया था नहीं किया था, लेकिन ये लोग कुछ भी कह सकते हैं। हताशा और स्वर में जो भी कुछ कहे कांग्रेस, इसमें क्या कहा जा सकता है, घोर हताशा और निराशा के जिस माहौल से कांग्रेस गुजर रही है, हताश तो बीजेपी है, गुजर रहा है, हताश भाजपा है, कांग्रेस नहीं कुछ भी कह सकते हैं। और बेसिकली कांग्रेस को अथराइज भी नहीं है, और कांग्रेस के आप अथराइज नेतृत्व से पूछिए क्या अथराइज क्या होता है, ऐसा मान रहा है तो ये और भी बड़ी विडंबना है कि उनके यहाँ से क्या भाग, क्या ये रेस जो शुरू हुई है, क्या ये जो भागने की परंपरा, मुझे इनकी बात का जवाब देना है कि नहीं, कांग्रेस आने वाले समय में इतिहास हो जाएगी, म्यूजियम में सिर्फ कांग्रेस देखने को मिलेगी, एक थी कांग्रेस। अगर यही रफ्तार रहा, इसी ढंग से लोग भागते रहे, और मैं कहता हूँ कि अगर वैचारिक बल नहीं रहा, परिवार के सहारे कांग्रेस चलती रही, तो शायद यही असर होने वाला है। ठीक है विजय जी, जल्दी से जवाब दीजिए क्या कह रहे हैं। रीमा जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भाजपा प्रवक्ता यहाँ बैठकर इतनी बातें कर रहे हैं, मैं इनको एक जवाब ये देना चाहता हूँ, हर राज्य का ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, चाहे महाराष्ट्र की बात हो, चाहे पश्चिम बंगाल की बात हो, कहां ये लोग खरीदने बेचने की बात नहीं करते। अरे विजय जी, विजय जी क्या बोल रहे हैं आप? विजय जी एक सेकंड, विजय जी आप राजस्थान में अपने घर को तो देख लीजिए ना, सचिन पायलट बिना बात किए चले जाते हैं, वो इतने आहत महसूस कर रहे हैं, 12-13 बार उनकी आलाकमान से बात हुई है। आप पहले कभी तो अपनी पार्टी पर भी बात कर लीजिए ना, आप पार्टी के समर्थक है तो ऐसे ही तो पार्टी डूब रही है आपकी। चलिए मैं रामकृपाल जी के पास चलना चाहूंगी, एक मिनट रामकृपाल जी, मैं आपसे चलते चलते आपसे और ऋषि जी से पहले आपसे मैं जानना चाहूंगी कि इस वक्त जिस दौर में अब कांग्रेस पार्टी दिख रही है, ये दौर कि गांधी परिवार को सीधे चुनौती देना बहुत समय के बाद दिखाई दिया है कि उस अथॉरिटी को ही अब चैलेंज मिल रहा है, उसी अथॉरिटी को और सीधे अशोक गहलोत की तरफ से अगर चैलेंज मिला तो ये क्या संकेत है पार्टी के लिए? देखिए मैं यही कह रहा था कि पहले मुझे समझ में नहीं है, बात अब तक आ रही है कि अशोक गहलोत जी को पर इतना भरोसा था, हालांकि आप याद कीजिए पिछला चुनाव होने के बाद राहुल जी का जो स्पीच आई थी उसमें उन्होंने बहुत गुस्से में एक बात कही थी कि हमारे बड़े नेता जो है वो अपने अपने परिवार के लोगों को जिताने में लगे रहे, इसलिए ये नौबत हुई है। उसमें कहीं ना कहीं से ये जो था वो एक अशोक गहलोत की तरफ भी इशारा था, याद कीजिए। लेकिन खैर उसके बाद जिस तरह से अशोक गहलोत जी चाहे, इसलिए कि कुल मिला के सिर्फ छत्तीसगढ़ में और राजस्थान में दो ही सरकारें हैं, चाहे किन्हीं मजबूरी में जैसे भी हो, ये बात तो तय थी कि वो सबसे खास थे। ठीक है। और जब भारत यात्रा पर आप निकले हुए हैं, कांग्रेस पहली बार 8 साल में मैं समझता हूं कि एक वो बड़ा चाह रही है कि 2024 के पहले एक तरह से कांग्रेस पुनर्जीवित अपने को करना चाह रही थी, उसकी सारी हवा अशोक गहलोत निकाल देंगे जी। और ये कहना कि मेरे बस में नहीं है, फलाना नहीं है, ये सच्चाई सब जान रहे हैं है। तो मेरा ये कहना है कि ये जो बड़ा झटका लगा है ना, तो एक जो आप अभी आप बात कर रही थी, मैं कांग्रेस
प्रवक्ता के सामने कह रहा हूँ कि आग लगी हमारी झोपड़िया में, हम गावे मलार। अरे भाई, बज में दुनिया संवारने वाले कभी घर की खबर तो नहीं होती। आप बीजेपी को छोड़ दीजिए, कांग्रेस को बचाइए ना। कांग्रेस कहाँ से चलते चलते वक्त की बहुत बात है ऋषि जी, बहुत ही संक्षिप्त में मैं आपसे जानना चाहूंगी कि ये जो झटका है सोनिया गांधी को लगा है या उन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को जिन्होंने कई सारे नेताओं से प्रॉमिसेस किए थे कुर्सी को लेकर और उसमें सचिन पायलट भी शामिल थे, तो सीधे उनको झटका लगा है? देखिए मेरा ये मानना है यदि लोकतंत्र के पार्टी में लोकतंत्र की बात करते हैं तो विधायकों का समर्थन यदि पायलट के पास नहीं था तो पार्टी हाईकमान और जो मैं खासकर अजय माकन जी का नाम लूंगा, अजय माकन जी किस आधार पे पार्टी हाईकमान को ये मैसेज दिया है कि गहलोत के पक्ष में विधायक है? तो कहीं ना कहीं अजय माकन का जो रोल है एक अशोक गहलोत का रोल है, यदि डिसिप्लिन वो कार्यकर्ता है थे तो उनको पार्टी हाईकमान की बात मानना चाहिए। वक्त की बाधा है, मुझे आपको यही रोकना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी खास मेहमान हमारे साथ आज पांच की पंचायत में जुड़े। और इसीलिए सवाल ये भी खड़ा हो रहा है जाहिर तौर पर कि सचिन पायलट अगर अपने समर्थन में विधायकों की लंबी फेहरिस्त नहीं दिखा सके हैं, सूची नहीं दिखा सके हैं, तो जाहिर तौर पर समर्थन जिसके पास है वो है अशोक गहलोत। और अगर अशोक गहलोत ने ये सब पूरा जो मामला है गरमाया है, संग्राम छेड़ा है, विद्रोह के सुर अगर शुरू हुए हैं, तो उसमें आखिर सवाल किस पर खड़ा होता है? सीधे आलाकमान पर या फिर कि अशोक गहलोत पर? बहरहाल पांच की पंचायत में आज इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।